जय जवान जय किसान। पोल्ट्री फार्मिंग UK04 में आप सभी फार्मर्स का मैं अभिनंदन और स्वागत करता हूं। फार्मर्स, आज मेरे चिक्स का 12वां दिन है। तो 12वें दिन तक मेरे चिक्स की 7 की मोर्टेलिटी हो चुकी थी। वो 5वें दिन तक 7 चिक्स की मोर्टेलिटी हो गई थी। तब से अभी तक सारे चिक्स स्वस्थ हैं और कोई मोर्टेलिटी नहीं हुई है। और हाँ फार्मर्स, 12वें दिन में मैंने धीरे धीरे 12वें दिन तक आने तक धीरे धीरे मैंने फीडर और डिंकर धीरे धीरे चेंज कर दिए हैं। देखिए, मैंने बड़ा फीडर और बड़े डिंकर लगा दिए हैं, बट मैंने छोटे फीडर और डिंकर अभी छोड़े हैं, क्योंकि एक साथ सारे डिंकर फीडर नहीं रिमूव करने चाहिए बड़े, क्योंकि जो सारे चिक्स बड़े डिंकर और फीडर से दाना और पानी नहीं पी सकते, इसलिए एक साथ सारे फीडर और डिंकर मत हटाइए। और फार्मर्स, हाँ, अभी हमारे यहाँ पे 2-3 दिन पहले बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी और उसके बाद एकदम धूप आई, तो इसलिए थोड़ा जो क्लाइमेट है वो चेंज हुआ और इस कारण मेरे चिक्स को सर्दी की शिकायत आई है, जिस कारण ये चिक्स छींक रहे हैं। तो अगर ऐसी कंडीशन कभी भी होती है तो आप लोग तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क कीजिए और उसके लिए मेडिसिन या एंटीबायोटिक या कोई भी मेडिसिन जो डॉक्टर आपका बताता है तो वो यूज कीजिए, क्योंकि ये चिक्स अगर छींकता है तो समझ लीजिए कि उसको सर्दी लगी है। अगर सर्दी लगी तो उसको बुखार भी आ सकता है, तो उससे पहले ही आप उसको मेंटेन करने की पूरी कोशिश कीजिए। तो फार्मर, मेरे चिक्स, मैं जब रात को यहाँ पे था तो ये साउंड कर रहे थे छींची की, तो मुझे पता चल गया कि ये छींक रहे हैं, तो इसलिए मैं डॉक्टर के पास गया और मेरे डॉक्टर ने मुझे एक दवाई बताई। तो ये PCS07 है। देखिए, एम्ब्रोब्लैक्स HCL की है ये। देखिए आप, ये एक सिरप है जो कि चिक्स के छींकने के लिए जो उसको छींकने की बीमारी, तो इसलिए इसको यूज किया जाता है। तो मैं इसको शाम को लगाने वाला हूँ। तो फार्मर्स, अगर आपके यहाँ पे भी हम में अगर ऐसी कोई बीमारी आ रही है तो तुरंत उसको दिखा लीजिए, क्योंकि अभी मौसम बहुत ज़्यादा चेंज हो रहा है। बरसात के बाद ऐसी समस्या बहुत ज़्यादा आती है चिक्सों में, क्योंकि मौसम चेंज होता तो वो इसलिए उनमें बुखार या सर्दी ज़ुकाम, बहुत सारी बीमारियां आने का, CRD आने का चांस ज़्यादा रहता है। तो इसलिए आप अपने चिक्स में अगर कोई भी छोटा सा भी कुछ बीमारियां आती है तो उसको तुरंत चेक करवाइए और डॉक्टर को दिखाइए और मेडिसिन लेके आइए। तो फार्मर्स, और तो सब कुछ सही है। हाँ, और देखिए मैंने स्पेस कितना बढ़ा दिया है, वहाँ से इतना स्पेस बढ़ा दिया है अभी मैंने 12वें दिन तक, क्योंकि चिक्स ग्रोथ कर रहे हैं, उनका वेट बढ़ रहा है। अभी मेरे चिक्स का वेट 300 ग्राम प्लस है। तो फार्मर्स, अगर आपको भी कोई और जानकारी चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं और मुझसे पूछ सकते हैं। मैं आपको अपने चिक्स का वेट करके दिखाता हूं, जो कि ये देखिए गाइस, 350 ग्राम। अभी मेरे चिक्स का वेट अच्छा ग्रोथ हो रहा है। 12वां दिन है। तो फार्मर्स, अगर आपको कोई जानकारी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट कीजिए और मेरी जानकारी आपको कैसे लगी ज़रूर बताइए। और मैं आपको कल मिलता हूँ नेक्स्ट डे पे। तब तक के लिए जय जवान जय किसान फार्मर्स।